दोस्तों अगर मशीन रिपेयरिंग के अच्छे मैकेनिक बनना चाहते हैं, बहुत ही डीप में ओवरलॉक मशीन और बैक क्लोजर मशीन रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं, तो मैंने एक नई सीरीज शुरू की है जिसका नाम है बनो मैकेनिक। स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो मिलेंगे, बहुत ही डिटेल में और छोटे वीडियो मिलेंगे। पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, कोई फिजूल बात नहीं करेंगे। अगर स्टार्टिंग से मशीन रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो ये सीरीज आपके लिए है। सीरीज ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए और आपको डिटेल में वीडियो मिलते रहेंगे। सीरीज का नाम है बनो मैकेनिक।